आज की कहानी दो हाथियों के बारे में है। तो एक जंगल में दो हाथी रहते थे, मोती और राजा। मोती बहुत शांत और प्यारा था, जबकि राजा थोड़ा गुस्से वाला था। लेकिन दोनों एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त थे। हर रोज साथ साथ नदी के पास जाते थे, पानी पीते थे और साथ में खेलते थे। एक दिन जंगल में बहुत तेज आंधी आई और सब पेड़ गिर गए। नदी के रास्ते में भी बड़े बड़े पेड़ गिर गए, जिससे रास्ता बंद हो गया था। राजा को बहुत गुस्सा आया। उसने जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया और पेड़ को भी ढकेलना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। मोती ने शांत रहते हुए सोचा और बोला, राजा, गुस्से से कुछ नहीं होगा, हम मिलकर इस समस्या का हल निकालते हैं। फिर दोनों हाथी मिलकर पेड़ को धक्का देने लगे, लेकिन पेड़ बहुत भारी था। फिर मोती ने एक रास्ता ढूंढा। उसने पेड़ के